Hello children, I Poonam Gupta welcome you to my English class. Today I will teach you long sounds of vowel E. Do you remember that students? I taught you long sounds of vowel A in my last video. बच्चों, जैसा कि आपको याद होगा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आप लोगों को वॉवेल ए साउंड ए से बने वर्ड्स को कैसे प्रोनाउंस किया जाता है बताया था। आज मैं आप लोगों को साउंड्स ई से बने वर्ड्स को कैसे प्रोनाउंस किया जाता है बताऊंगी। लेट्स स्टार्ट। द मेन साउंड ऑफ ए इज ए, but if we get double E, then the sound becomes E. Look at the examples of E. चलिए अब हम एग्जाम्पल्स को देखते हैं। स्टूडेंट्स, दिस इज अ पिक्चर ऑफ KEY के। यहाँ पर ई का प्रोनाउंसिएशन ई की तरह किया गया है। स्टूडेंट्स, दिस इज अ पिक्चर ऑफ लीफ LEAF लीफ। यहाँ पर ई का प्रोनाउंसिएशन ई की तरह किया गया है। नाउ लेट्स लुक एट द एग्जाम्पल्स ऑफ डबल ई। स्टूडेंट्स, दिस इज अ पिक्चर ऑफ ट्री TREE ट्री। यहाँ पर डबल ई का प्रोनाउंसिएशन ई की तरह किया गया है। स्टूडेंट्स, दिस इज अ पिक्चर ऑफ जीप JEEP जीप। यहाँ पर डबल ई का प्रोनाउंसिएशन ई की तरह किया गया है। सो स्टूडेंट्स, try to pronounce all these words with the help of this video. Thank you.